दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर मच्छर मान जाता है। दिखने में छोटा और कमजोर लगने वाला यह जीव हर साल लाखों लोगों की जान लेता है, जैसे मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, जीका और पीला बुखार जैसी घातक बीमारियां फैलाते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मच्छर जनित रोगों से हर साल 7 लाख से अधिक लोगों की मौत होती है। शेर, बाघ, सांप या मगरमच्छ जैसे जानवर भले ही ताकतवर और डरावने लगे, लेकिन मच्छर जितनी इंसानों की जान कोई नहीं लेता। इसलिए यह छोटे आकार का जीव वास्तव में सबसे खतरनाक माना जाता है।